हेलो दोस्तों, मैं निर्मल बाइक रिपेयर। दोस्तों कैसे हो? बढ़िया ही होगे मेरे ख्याल से। दोस्तों जैसे कि मैंने एक मेस्ट्रो स्कूटी खोली हुई है, जिसमें आपको मैं पिस्टन कैसे फिट किया जाता है और इसकी टाइमिंग कैसे मिलाई जाती है। दोस्तों ये चीज़ें होती है ट्रिप देखने वाली। एक एक चीज़ का रोल होता है, वो किस चीज़ क्या लगना है और किस हिसाब से सेटिंग बैठनी है। दोस्तों हम गाड़ी फिट करते तो है, मगर हम ये भी चीज़ देखना चाहिए और सुनना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, हम कोई गलत चीज़ तो नहीं कर रहे। तो दोस्तों मैं ये मिस्त्रियों के लिए भी है और भाइयों ग्राहकों के लिए भी है खासकर। तो दोस्तों इस चीज़ का गौर जरूर कीजिए, टाइमिंग कैसे मिलनी चाहिए, कैसे नहीं मिलनी चाहिए और किस तरीके से पैकिंग लगानी चाहिए, क्योंकि ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो दिक्कत ना आए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप, ये इसके अंदर फिट मैंने कर दिया है। जब भी दोस्तों आप पिस्टन को फिट करते हैं तो आप इस तरीके से पहले फिट कीजिए क्रैंक के अंदर लगा के पहले, जिससे आपकी रिंगें ना घूमें। सबसे वन ये है कि आप इसमें पहले इसको इस तरीके से फिट कीजिए कि आसानी से सिलेंडर आपका फिट हो सके। तो दोस्तों इसमें रिंगों की सेटिंग मैंने, इसका प्रेशर जो होता है मैंने अपना तोड़ दिया है। ये टॉप 1 की और रिंग है ऊपर कर दी है, इस टॉप 2 की है जो रिंग है नीचे कर दी है, और इन दोनों आल रिंग जो होती है वो प्रेशर मैंने काट चुका हूँ। और दोस्तों इसकी टाइमिंग का निशान के बारे में आपको बताता हूँ मैं। जब भी आप मिलाओ तो कैसे मिलाएं। दोस्तों ये जो निशान है ना, एक निशान तो यहाँ पे है, कभी कभी तो ये देखो एक निशान ही है, तो एक निशान यहाँ पे अंदर दे रखा है। दोस्तों इसमें फिट करते हैं ना, चक्कर खा जाते हैं लोग, क्योंकि यार टाइमिंग मिलाए तो मिलाए कैसे। यहाँ भी निशान है, वहाँ भी निशान है, तो कोई लोग क्या करते हैं कि इसको थोड़ा सा ऐसे करके मिला देते हैं टाइमिंग कर। दोस्तों सबसे मेन चीज़ होती है कि आप पिस्टन को टॉप पे कर लीजिए। ये अपना टॉप पे हो गया। टॉप पे आने के बाद अपने आप टाइमिंग का निशान जो होता है वो अपनी जगह पे पहुंच जाता है। आप देख सकते हो ये अपनी जगह पे पहुंच चुका है टाइमिंग निशान। जब भी आपका टॉप में होता है पिस्टन, तो समझो आपकी टाइमिंग का निशान अपने आप ही मिल जाता है। कभी भी आपको दिक्कत आ जाए ऐसे, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। इस जगह टी का निशान है, ये टी का निशान है, इसे टी का निशान पे यहाँ मिलाना होता है। मैं यहाँ नहीं, यहाँ ये टॉप हो गया, ये देखो ये हो गया टॉप टाइमिंग का निशान। पिस्टन भी देखो बाहर है बिल्कुल। दोस्तों ये होगी इसकी मेन चीज़। बाकी मैंने सारा कुछ काम करवा दिया है, अब इसको फिट करता हूँ। दोस्तों ये इसकी कैम होगी है, कैम को हमने कैसे करना है, ये दोनों हिस्से जो है, ये दोनों हिस्से नीचे होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए प्लेन बिल्कुल। तो ये निशान है, ये ऊपर होना चाहिए। इसी का दोस्तों फिट करते समय पैकिंग ध्यान रखें। पैकिंग का जो ये निशान होता है ये आउट ना हो। तो पैकिंग का निशान आउट ना हो, नहीं तो आपकी ऑयल की सप्लाई बंद हो सकती है। दोस्तों ये चीज़ें देखने वाली होती हैं। तो इसमें एक पैकिंग और आती है, मगर उसमें दिक्कत आ जाती है। कभी कभी ये पैकिंग लगाते हैं तो ये ऑयल की पैकिंग का सुराग अलग होता है, तो इसलिए सुराग की जो सप्लाई है दोस्तों बिल्कुल बंद हो जाती है। तो ये चीज़ों का ध्यान रखें। पैकिंग का भी हल्के हल्के से ये लगा दीजिए, जिससे
चिपका रहे, लीकेज ना हो। इस तरीके से आएगी पैकिंग हमारी। बुश इसके मैंने लगा दिए हैं जहाँ इसको बुश लगते हैं। दोस्तों ये कट देख रहे हो, ये कार्बोरेटर की तरफ होता है या सिलेंसर की तरफ होता है। ये उल्टा और सीधा पिस्टन होता है, कैसे फिट किया जाता है। ये बड़ा निशान होता है, ये कार्बोरेटर की तरफ होता है, ये सिलेंसर की तरफ, एग्जॉस्ट की तरफ। ये हमारा सुराग साफ नज़र आ रहा है, दिख चुका है। और यहाँ का सुराग जो है ऑयल पंप का, इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं। सिलेंडर में थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं जिससे आराम से पकड़ सके। इसकी जो डाबर होती है बॉगल उसमें लगा दिया मैंने। हल्का फुल्का ये रिंगों को हल्का पुश करना पड़ेगा, ऐसे हिला के। देख सकते हैं दोस्तों इस तरीके से टाइमिंग चेन हमने कपड़े में बांध दी है। अब देख सकते हैं टॉप पे आ चुका है बिल्कुल पिस्टन। और टॉप पे आने पे सिलेंडर की जो सेटिंग है अपने आप सेट बैठ जाती है। दोस्तों ये चीज़ें हैं देखने वाली बात होती हैं और सुनने वाली बात होती है। ये इसे चैन गाइड बोलते हैं इसको यहाँ पे लगता है। ये इसको ऐसे पुश कर दीजिए हल्का सा, ठीक है, बैठ गया।